ये रहा दोस्त, ये इसी का बाइक हम लोग चलाते हैं शाम को पहाड़ में। ये रहा उसका चाबी है, ये इसका नाम आयुष है। ये देखिए, ये रहा बाइक। हम अपना दोस्त को भी दिखाते हैं। देख लिया बाइक, बाइक को पूरा एकदम नया बनाया है। यहाँ सब टूटा फूटा था, सब नया किया है। देखिए, यही हम लोग राइड करेंगे। हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज का वीडियो में ये रहा कि आज हम लोग शाम को देखते हैं हम लोग कहाँ जाते हैं। तो आगे आप लोग वीडियो में बनाए रखिए कि हम लोग बाइक राइड पे ही जा सकते हैं। हो सके तो हम लोग ऐसे घूर भी सकते हैं। तो क्या आप लोग आगे वीडियो में बनाए रखिए क्या क्या होता है आज का वीडियो में, आप लोग देखते रहिए। चलिए अभी 2000 years। ये देखिए, ये रहा बाइक। हम अपना दोस्त को भी दिखाते हैं। देख लिया बाइक, बाइक को पूरा एकदम नया बनाया है। यहाँ सब टूटा फूटा था, सब नया किया है। देखिए, यही हम लोग राइड करेंगे। और ये रहा मेरा दोस्त, इसका नाम आयुष है। और इसी के साथ देखिए, अब ये मेरा दोस्त रहा, यही बाइक आज चलाने वाला है और हम चलाने वाले हैं। चलिए, तो देखिए बाइक का चाबी, बाइक। अरे देखिए, अब हम लोग निकल रहे हैं बाइक राइड पर। मेरा बाइक आपको नज़ारा दिखाते हैं। चलिए, चल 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 भागा। अरे यार, यहाँ पे बहुत जाम रहता है। हाँ रे, यहाँ मेरा दोस्त का घर भी है। तुम लोग कहाँ? नहीं चलना। देखिए, देखिए, अब मैं बाइक चला रहा हूँ तो आप लोगों को देखिए मज़ा आएगा बाइक चलाते हुए, मुझे देखते हुए। चलिए आप लोग देखिए।
चलिए आज का बाइक राइड यहाँ तक के ही था। चलिए हम इसको बाय कहते हैं। मैंने उसे छोड़ के अब देखिए मैंने ट्यूशन भी पढ़ लिया है। ट्यूशन पढ़ने के बाद अब मैं घर जाने वाला हूँ। तो ये लोग मेरे दोस्त मेरे पीछे दिखाई दे रहे होंगे, वही दोस्त उन्हीं दोस्त लोगों के साथ मैं अब घर जाने वाला हूँ। तो देखिए अब आप लोग, अब ये रहा एक लड़का, और एक लड़का वो वीडियो में आने से शर्माता है, इसलिए मैंने उसको वीडियो में नहीं लिया है। चलिए अब अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा।